गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, ये कानपुर हाउस कंस्ट्रक्शन पार्ट 6 है। इसमें आप देख रहे हैं न्यू बन चुकी है, डीपीसी तैयार होने वाली है। अराउंड 6 फीट दीवारें खड़ी हो चुकी हैं, उनके ऊपर टाई बीम बिछ चुकी है, पिलर बन चुके हैं। ज़मीन से 1.5 मीटर ऊपर कंक्रीट भरी जा चुकी है, मिट्टी डाली जा रही है। ये मिट्टी पूरी 6 फीट तक पड़ेगी पूरे प्लॉट पे, जिसके ऊपर टाई बीम पड़ेगी। ये देखिए टाई बीम का जॉइंट देख लीजिए, पूरी अंदर से फंसाई जा रही है। 2 पेयर अंदर होते हैं, 2 पेयर बाहर होते हैं, ताकि दोनों तरफ से कंक्रीट अच्छी तरह से भरा जा जाए। ये कुछ होल्डर्स बनाए जाते हैं ताकि बीम को सपोर्ट रहे बीच बीच पे। ये देखिए ज़मीन से 1.5 मीटर ऊपर कंक्रीट भरा जा चुका है। ऐसे हर जगह भरा गया है। ये टाई बीम पूरी बिछाई गई है, ऐसे ही आगे तक पूरी ये टाई बीम बिछेगी। यहाँ तक पूरी ये मिट्टी से फिलअप किया जाएगा। ये पूरी 6 फीट दीवारें मिट्टी से फिलअप किए जाएंगी। ऊपर केवल सरियों का जाल दिखेगा। यही टाई बीम, फिर इसके ऊपर कंक्रीट का मसाला डाला जाएगा, जिससे पूरा भरा जाएगा। लमसम बीच में 6 पिलर हैं और बाकी पिलर दीवार पे छुप गए हैं। कहीं कहीं 2 एक साथ पिलर दिए गए हैं, ज़्यादा लोड होने की वजह से। देखिए ज़मीन से पूरा यहाँ तक 6 फीट तक कंक्रीट आ चुका है ऊपर तक। थैंक यू दोस्तों।